दोस्तों आज मेरा मशीन का सफाई है, फाइनली देख सकते हैं। कैमरा में फोटो दोस्तों नहीं आ रहा होगा, बाकी हेलो भाई लोग, क्या हाल है? देख सकते हैं पीछे प्रीतम है और आगे सुरेंद्र आ रहा है और इधर माल चला रहा है। दोस्तों देख सकते हैं सुरेंद्र है। आओ वो सुरेंद्र इधर से खड़ा हो। और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। रुको जरा, सबर करो। जाओ इधर मशीन है एम्ब्रॉयडरी का, देख सकते हैं। देखो ये अपना अच्छा। प्रीतम है, ठीक है, देखने के लिए। समझ गया। इसका बॉयलर बंद हो गया है। दोस्तों यहाँ बहुत गैस लगती है और दोस्तों केमिकल बहुत खराब है दोस्तों। ठीक है, समझ गया। थोड़ा सीरियस बिगड़ गया हालत दोस्तों। और इधर एक कंपनी में मैं पहले काम करता था दोस्त। दोस्तों इस कंपनी में जो है सो बहुत केमिकल लगता है, इसीलिए खांसी आ रहा था दोस्तों। वीडियो में थोड़ा गड़बड़ी हुआ है, बाकी वीडियो आप देख सकते हैं। आप लोग चैनल को दबा के सब्सक्राइब करें। हर एक नज़ारा दिखा दिया दोस्तों। रेडिएंट कंपनी में काम छोड़ दिए थे तो इस कंपनी में पकड़े थे तो कंपनी दिख रहा था दोस्तों। वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त दोस्तों, क्योंकि बहुत टाइम हो चुका है दोस्तों। वीडियो बहुत देर का हो जाएगा। आप लोग सपोर्ट करें और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें। जय हिंद, जय भारत। मेरा वीडियो कहाँ कहाँ तक चल